मोटर ऑन हो गया, बशर्ते हीटर पूरी ऑन नहीं हुआ। कॉन्टेक्टर वगैरह में जो है, कॉन्टेक्टर जो भी इसमें लगा हुआ है 220 वोल्ट का लगा हुआ है, और इसमें 440 लाइन डिस्कनेक्ट होने के कारण, 440 होने के कारण सारा कॉन्टेक्टर जल गया। जलने के कारण देख रहे हैं, एक कॉन्टेक्टर, 2 कॉन्टेक्टर, 3 कॉन्टेक्टर और 4, 5, 6 इसमें कॉन्टेक्टर चेंज हुआ है। और उसके ऊपर इसका जो भी स्विच वगैरह था सारा जला हुआ था। ठीक है, PID चेंज हुआ है, 5 PID चेंज हुआ, इंडिकेटर वगैरह सारा जल गया था, वो चेंज हुआ, एम्पियर मीटर चेंज हुआ, वोल्ट मीटर चेंज हुआ, और ये सब है ऑन ऑफ स्विच, ऑन करने के लिए स्विच है। अब रिपेयर हो गया है, अब इसको सिर्फ चेक करना बाकी है।